ऊंट पर बैठकर जा रही एक महिला रेगिस्तान की तपती रेत पर एक अंडा फेंक देती है। अंडा रेत पर लुढ़कते हुए एक सांप के पास पहुंच जाता है। सांप उसे खाने ही वाला होता है। तभी एक चील सांप को उठाकर ले जाती है। अंडा फिर रेत की लहरों के साथ घूमता हुआ एक शुतुरमुर्ग के पास पहुंच जाता है। शुतुरमुर्ग दया करता है और उस अंडे को उठाकर अपने घोंसले में रख लेता है। वह दिन रात उसे गर्मी देता है और उसकी पूरी सुरक्षा करता है। कुछ दिनों बाद अंडा फूटता है और उसमें से एक नन्हा सा ड्रैगन निकलता है। शुतुरमुर्ग उसे अपने बच्चे की तरह पालता है। आखिरकार बेबी ड्रैगन को उसकी माँ मिल जाती है, लेकिन शुतुरमुर्ग रोने लगता है क्योंकि किसी ने लाइक और सब्सक्राइब नहीं